हेलो फ्रेंड्स आपण मानकु जदि ठंडा जर काश हेउची तो ताहाकु भल करबा पई मु आज आपण मानकु किछि घरोई उपचार कहबी। जदि आपनकु ठंडा होई तंटी बथा होई जाईछि बा तंटी दरज लागुछि तो आपण किछि उषुम पानी रे लूण पकाई ताकु दिन रे 2 थर खुली करंतु देखिबे आपनक तंटी दरज तंटी बथारे नियति भाबे आराम मिलिबो। जदि चाहिए तो किसी पुदीना पत्र को पानी रे फुटांतु यह भल भाव में फुटीगले यह उषुम थिबा बेले जदि आपण दिन में 2 थर 3 थर पिउछंती आपणक ठंडा काश कफ भल हेबा सहित पुदीना आपणक स्वास्थ्य को मध्य भल रखिबो। गोटे पात्र रे पानी भल भाव गरम करी सेही पानी रो बांफ को आपण एक टावेल सहाय्य रे मुंड और मुह को घोड़ाई ए बांफ को आपण नियंतु निहाती भाव आपणक ठंडारू आराम मिलिबो। आपण 1 चामच रसुण रस रे 1 चामच महू मिसाई 2 थर खाएं आपणक ठंडा भल होई जिवो। अदा मध्य भल आपण खंडे अदा को 1 कप पानी रे भल भाव में फुटाई ताहा उषुम थिबा बेले पियंतु देखिबे आपणक ठंडा काश कफ भल होई जिवो। आपण चा पी मध्य ठंडा को दूर करि परिबे सेथि पई आपणक एक बड़ कप रे खंडे अदा 4टी गोलमरिच किछि तुलसी पत्र 4टी लवंग 2टी तेजपत्र सब पकाई भल भाव में फुटातु और यह छाणी चा पीला बेले पियंतु यह आपणक ठंडा काश कफ को भल करथाय। 1 ग्लास उषुम क्षीर रे 1 चामच हळदी 1 चामच महू पकाई पीवा द्वारा आपणक ठंडा भल होइथाय। आपण चाहिले 1 चामच अदा रस रे 1 चामच महू रस मिसाई दिनकु हेउची तो लेंबू रस रे महू गोलमरिच गुंड मिसाई खांतु देखिबे काश भल होई जिवो। पियाज को जदि काटी सुंगुछंती तो आपणक नाक बंद हेबा प्रॉब्लम होई। आपण जदि पियाज रस रे मुह मिसाई खाउछंती तो ठंडा काश कफ गला दरज सब भल होइथाय। गोटे ग्लास गाजर जूस रे 2 चामच मुह मिसाई पीवा द्वारा ताहा शरीर को गरम करिथाय और ठंडा काश कफ गला दरज भल होइथाय। आपण प्रत्येक दिन सकाळू 1 ग्लास उषुम पानी रे 1 चामच महू और 1 चामच लेंबू रस मिसाई पियंतु आपणको किछि रोग हेबनी आ ठंडा काश कफ ताहा आपणको केबे भी हेबनी जदि भी अछि ताहा धीरे धीरे आपणकर भल होई जिवो। 1 चामच महू रे आधा चामच दालचीनी पाउडर मिसाई प्रत्येक दिन खांतु ठंडा काश कफ भल होई जिवो। सोरिष तेल को गरम करी नाक ऊपर मालिश करंतु नाक बम हेबा प्रॉब्लम आपणकर भल होई जिवो। किछि तुलसी पत्र खंडे अदा 2-4टी गोलमरिच रसुण को 2-4 पाखुड़ा रसुण को भल भाव में छेची तार रस बाहर कर दियंतु सेही रस रे 1 चामच महू मिसाई खांतु देखिबे आपणक ठंडा भल होई जिवो काश मध्य भल होई जिवो। किछि सोरिष तेल रे किछि रसुण पाखुड़ा को छेची पकांतु और किछि जुआनी पकांतु और सेही तेल को गरम करंतु या उषुम थिबा बेले आपण शरीर रे छाती पिठी और सबुआड़े आपण यह मालिश करंतु ठंडा निश्चिंत भावे आपणक कमी जिवो। 2 कप पानी रे कंचा हलदी खंडे जदि कंचा हलदी नाही तो हलदी गुंड आधा चामच नहीं पारिबे घर बना हलदी नबाकू चेष्टा करंतु। एथिरे 4-5टी लवंग किछि पुदीना पत्र आधा चामच जुआनी ए सब को पकाई भल भाव में फुटांतु। यही पानी फुटी अदा होई गले एहाकू छाणी नियंतु और हनी पकाई उषुम उषुम पियंतु देखिबे आपणक ठंडा काश कफ तंटी बथा भल होई जिवो। आपण नाक जदि बंद अच्छी तो आपण 1 चामच जुआनी को भल भाव गरम कर दियंतु एहाकू एक रुमाल ले पुराई एहाकू सुंघंतु एहाकू दिन में 4-5 थर एही परि भावे सुंघंतु आपणक नाक बंद हेबा प्रॉब्लम भल होई जिवो। 1 कप पानी रे 1 चामच जुआनी पकाई भल भाव में फुटांतु 3-4 मिनिट पर्यंत फुटांतु और एहाकू छाणी नियंतु। यह टिके ठंडा हो गले सेथिरे आधा चामच लेंबू रस आधा चामच महू मिसाई दिन में 2 थर पियंतु काश कफ भल होई जिवो। 3 कप पानी रे 2 चामच मेथी पकाई फुटांतु यह अधा हो गले बंद कर दियंतु यहाकू छाणी दिन में 2 थर पियंतु ठंडा भल होई जिवो। 1 चामच अदा रस 1 चामच तुलसी रस 1 चामच गुड़ रे मिसाई खांतु। जदि आपन को सुखिला गुड़ आपन को मिलुछ तो ताकू टिके गरम करंतु एवं सेथिरे रस को सब मिसाई आपन खांतु देखिबे आपनक ठंडा काश कफ भल होई जिवो। आधा कप अंगूर रस रे आधा कप पानी मिसाई सकाळे संध्यारे पियंतु आपन को ठंडारू निश्चिंत भावे आराम मिलिबो। आधा कप उषुम पानी रे 1 चामच महू
अध चामच अदा रस, अध चामच रसुण रस, अध चामच लेंबू रस मिसाई दिन में 2 थर खातु। थंडा काश कफ भल हो। 1 कप पानी रे 10-15 किसमिश खंडे अदा पकाई फुटातु। यह छाणी से किसी लेंबू रस मिसाई पियंतु। थंडा आपणकर कमिजिव। 1 चामच जीरा को 1 बड़ कप पानी रे पकाई फुटातु और से किसी तुलसी पत्र खंडे अदा को छेची पकातु। यह फुटातु। पानी अधा फुटी रहीगले यह छाणी ए महू मिसाई आपण पियंतु। देखिए थंडा काश कफ आपणकर निश्चित रूपे कमिजिव। 1 चामच अदा रस रे 1 चामच पान रस मिसाई हल्का गरम करंतु। एथिरे महू मिसाई आपण खातु। काश थंडा कफ आपणकर निश्चित रूपे कमिजिव। खंडे अदा को निआरे टिके समय देखातु। यह सिझी गले ताकू हळदी पाउडर रे आपण गोळाई दियंतु एवं पाटी रे जाकी दियंतु एवं धीरे धीरे ताकू चुचमंतु। आपणकर काश भल होई जिवो। डाळिंब रस को गरम करी खातु। काश भल होई जिवो। खंडे डालचीनी को आपण पाटी रे धीरे धीरे करी चोचमंतु। नाई तो गोलमरिच को पाटी पकाई चोचमंतु। नाई तो खंडे अदा को आपण लुण मारी पाटी रे जाकी चोचमंतु। देखिए आपण काश बिल्कुल भावे भल होई जिवो। टिके देसी घी को गरम करी तंटी रे मालिश करंतु। आपण को तंटी बथार निश्चिंत रूपे आराम मिलिबो। जदि आपण को काश कफ अछि तो आपण उच्चार तकिया दे शुअंतु। यह द्वारा कफ जाम हेबो नाही। आपण को आराम लागिबो। काश समय रे आपण भेंडी खातु। शुंठी पिपली आ गोलमरिच को गुंड करी महूरे मिसाई खातु। काश कफ भल होई जिवो। जदि थंडा काश होईची तो आपण थंडा पानी पियंतु नाही। दिनमान जेते थर पानी पिउछंती उषुम पानी पियंतु। तो फ्रेंड्स यह थिला थंडा काश कफ को भल करिया पई किछि उपाय। आपण यह भितरु कौनसी गोटे उपाय को आपणातु एवं आपणक थंडा काश कफरु आपण को निश्चित रूपे आराम मिलिबो। फ्रेंड्स मुझे आपण मानकु एक ट्रिक कहूची। आपण तो जानिले कौन कौन सब यूज कले थंडा कमिबो। तो आपण गोटे काम करेंगे। आपण को जहाँ मिलूँ ये सब जिनसरू आपण चेष्टा करंतु जो रेमेडी तैयारी करछन एथरा और अधिक जिनस यूज करिया को। तो आपण जहाँ मिलूँ बेसी जिनस यूज करंतु आ रेमेडी की तैयारी करंतु। एथिपाई सांगमाने एति आमे नबा 2टी अरख पत्र। आपण तो समस्त अरख पत्र जानिथिबे चिनिथिबे रास्ता कड़े प्राय बहुत सहज मिल जाय थाए। तो 2टी अरख पत्र नेबे एवं ताकू धोईकी आगे परिष्कार कर नेबे जदि धोई मालथिबो एवं तापर एपटी गोटे तावा नेबे एवं तावा को उल्टेकी ता पछपट को नेबे एवं आम कारण आम प्रिकॉशन पय आमे नउजन जेहेतु जो अरख गछ टिके विषाक्त होई थाए ता जो क्षीरटा आपण छिडेला बेटी हुसेरे छिड़ेबे जदि आखि पाखि पड़िबो तो बहुत असुविधा हेबो। एवं अरख पत्र नै साला परे एथिरे आपण लगेइबे टिके गुआ घियो। तो ठीक अछि। तो एटी गाई घियो बा गुआ घियो जोटा हम साधारण कहि थांती। तो गुआ घियो आपण दुई पटरे अरख पत्र 2टी जांक पत्रर एपट सेपट कर भलसे लगे ने। आपड़ जो पिला बनाऊँ तो गोटे पत्र भी हो तो भलसे टी घी लगेदे। देखो तो घी सांग मैंने आम कफ दूर करने बहुत ही भल कम करता है। अरख पत्र तो आपने भी आगुरी शुणी थे बहुत लोगों पाखर भी शुणी पुरा लोक जो अच्छे से भी आपको कही अरख पत्र किपर यूज कराए कफ दूर करने। तो यहीपर देखो घी लगेदे। देखो ये पूरा भलसे घी लगेदेली और घी लगे सारापर आम ताकू ए गैस बसाई टे गरम करवा। ठीक अच्छे। तो बसई गरम करेंगे। गरम कलापर देखिए धीरे धीरे कलर हवा चेंज होती गरम आप सकिपारे सांग मैंने से गरम गरम रखिए और नेयाकू नहीं आपंक छाती उपर रखिए। पिलामान जी सकिपारे रखिए आपण जी सकिपारे रखिए। अधिक गरम रखिए अल्प हल्का गरम करेंगे जी गरम आप सकिपारे। तो पत्र को आप एपट सेपट कर भलसे गरम हल्का गरम करने और यह नहीं आपंक छाती उपर यह किसी समय लगे रखिए। देखिए किसी दिन आप करूँ गोटे थर भी यूज कले देखिए आपको बहुत आराम मिले। आप सबुदिन दिन 2 थर कर 2-3 दिन करेंगे देखिए आप प्रथम थर में धीरे धीरे आप कफ बाहर दूर हो आप कफ जो कष्ट पाते दूर हो। ठीक अच्छे। तो आप थे ट्राए कर देखते। तो द्वितीय